तो दोस्तों आज मेरे सामने है एक यूपी 16 नंबर जावा पेराक और इसके अंदर हमने लगाए हैं रेजर एग्जॉस्ट। तो चलिए सुनते हैं क्विकली इसकी आवाज़। कैसे लगे आपको रेजर एग्जॉस्ट ऑन जावा पेराक? नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसी तरीके की मॉडिफिकेशन देखने के लिए सांस मोटर शॉप के साथ जुड़े रहें। मैं हूं आपका होस्ट सौरभ फ्रॉम सांस मोटर शॉप, साइनिंग ऑफ।